يا عامل الأقول مصر الأصول على وقت فمولة زمان
دعا ہے سلطان زمین و زمن اپنی پاک نالائن کے صدقے جتنے ورثہ ہمارے چلے گئے قائم آل محمد جب ظہور فرمانا ان کو لشکر میں شامل کرنے کے لیے قبروں سے ناصر اور کنیزہ بنا کے کیا بات ہر قدم نکاح کمبر سے پیار لے کر بولٹن میں میرا پہلا پہلا چانس فور او فور تھی تب میں آپ کے مانچسٹر میں پڑھ گیا باتیں کم سمجھ آئی لوگوں کو پتہ نہیں کس نیت سے دنیا آتی ہے میرا کام آزاد دینا ہے آگے کو مسجد میں آئے نماز پڑھے معرفت امام حاصل کرے نہ کرے یہ بندے جانے بندوں کا مولا جانے جناب شکر گواہ بیٹھے میں کہتا ہوں میں اس ریت کو ذکر سنانے لگا ہوں جو ذکر سن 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 کے سن ہو گئے تھینک یو سید جو سن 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 کے منوگر جا گئے ہاں ایک دعا رہ گئی تھی وہ بھی ادا کرتا جاؤں پھر میں ذکر پہ آتا ہوں دعا ہے جس کے ہاں اولاد نہیں ہے اس ممبر کے توسط سے عرض کر رہا ہوں آمین کہنا اور انشاءاللہ سرکار کہنے والے محمد اپنی برکت سے قریبی فرمائیں گے میں یقین کی منزل میں سفر کرتا پھر ہوں شاہ بھی ہوتا تو میں گھر بیٹھا رہتا انہوں نے کہا پاکستان میں بغیر پیسوں کے پڑھتے ہیں میں یہاں بھی اپنے امام سے لنگر لے گیا ہوں میری اپنی طبیعت ہے میرا اپنا مزاج ہے سید الطاف شادیہ تو میں سید کے گھر پیدا نہ ہوتا یا پھر میرے اوپر واجب ہے سید کے گھر اگر میں دنیا میں آیا ہوں تو پھر واجب ہے میں اپنے گھر کی کہانی لوگوں کی جیبوں کو دیکھ نہیں امام کے کرم کو دیکھ کے سناؤں کیا کی بات نہیں دس گیارہ بارہ سال ہو گئے میرے امام نے نواز دیا میں نے مولا سے مانگا ماں جب آپ کو ادا کرتے ہیں خون حسین میرے سے نہیں بھیجا جاتا میری اپنی طبیعت ہے میرا اپنا ملاج ہے میں اپنے کریم سے تمام پیسی نیت اور ارادے سے مانگی تھی واجب الاحترام سرکار اپنی نالین کا محتاج نہ اپنی نالین کا محتاج کرنا بندو کا محتاج نہ ہمارے ازل ہے ہمارا یقین ہے سید رکھتے نہیں جب ہمارا ایمان ہو گیا پھر بات اور بن جائے گی جتنے بے اولاد ہیں جن جن کے جہاں جہاں بے اولاد ہیں عمل بتانے لگا پھر دعا دینے لگا رات کوٹ کے غازی کی علم کے سائے کے نیچے بیٹھے گلے میں کپڑا ڈالے عرض کرے سرکار کردگار وفا سرکار معصومہ شہنشاہ معظم سرکار آپ کے وسیلے سے دعا مانگی جاتی ہے وہ رد نہیں ہوتی آقا ماں باپ بننے کے لیے اولاد نہیں چاہیے مہدی کے لشکر کا سپاہی سید جو بیمار
والے کے لیے دعا ہے بسم اللہ مالک ان کو شفا کاملا عاجلہ عطا فرمائے مگر وہ ٹھیک ہو کے پھر اپنے امام کے ظہور کی راہ ہموار کرے. دعا تھی میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی, سبق سنانے لگا ہوں. عرض کر رہا ہوں نگاہ کمبر سے پیار لے کر, نگاہ کمبر سے پیار لے کر سرور خوکا کو مار لے کر, نگاہ کمبر سے پیار لے کر سرور خوکا کو مار لے کر میں ذکر قائم کا کر رہا ہوں زبان میثم ادھار لے کر. جن کے وجود اقدس کی برکت سے کائنات کو لنگر ملتا ہے. اللہ درود و سلام اس شہنشاہ معظم کی پاک نالین اطہر کے سر کے, اللہ درود و سلام کہ جن کے پاک وجود اقدس کی برکت سے کائنات کی نبض حیات چل رہی ہے. بے انتہا درود و سلام اس مالک منم شہنشاہ معظم سلطان مکرم کے مقدس و منتر بارگاہ میں. ایک لمحے کے لیے وہ کائنات سے ہٹ جائیں, مصیبتیں بلائیں ٹوٹ پڑے آسمان سے. سرکار کے بارے میں سنتے ہو میں پھر آتا ہوں اپنے مقصد کی طرف. ہمیں اللہ درود و سلام اس شہنشاہ معظم کی مقدس و مطہر بارگاہ میں. واجب الاحترام میں آپ کا نام نہیں جانتا, میں آپ کا بہت مشکور ہوں. میں نے آپ کو نہیں کہا میرا اتنا بڑا تعارف کرا, تعارف میرے مولا کا ہے, تعارف میرے شہنشاہ کا ہے جس کا لوگوں نے تعارف کرایا نہیں. سرکار کا تعارف نہیں ہے. لوگوں سے بات کرو نا رجت کے بارے میں, کو بات کرو اگلے کہتے ہیں یہ کیا ہوتا ہے, رجت کیا ہوتی ہے. ماشاءاللہ افسوس ہوتا ہے سید, اسی چیز نے مجھے ممبر پہ آنے پہ مجبور کیا. آپ کے چھٹے نام کا فرمان نشان ہے جس کا رجت کا یقین ہے وہ شیعہ نہیں. حیرانی کی بات یہ ہے رجت قائم کو نہیں پتا رجت کسے کہتے ہیں. کرتا ہوں میں اس پہ گزارش سردار کا نام بھی لے, اس سردار کے بارے میں رعیت کو کچھ تو بتائے. کسی کو توفیق, کسی سے بات کرو واجب الاحترام سرکار قائم پہ پڑھو نا, سرکار کی اتنی زیادہ فضائل ہیں, اتنی زیادہ ذمہ داریاں ہیں اس دور کی رعیت کی گردنوں پر. آگے کہتے خوش مضمون ہے لوگ لائک نہیں کرتے تھے. چلیے امید جانے ایسے ایسے جوابات ملتے ہیں جو ممبر پہ شرم آتی ہے بیان کرتے ہوئے. کائنات محمد کا تذکرہ نہیں, وہ غائب ہیں, جب اللہ چاہے گا آ جائیں گے. پانچ سال کے بچے کے بارے میں ہم کیا بیان کریں. اس وقت آپ کی دونوں گھروں کی سی چننی شیعہ کچھ طرح کتابوں میں سب سے زیادہ حدیث کائنات محمد کے بارے میں. جن کو وہ بھی رضی اللہ نے لکھتے علیہ السلام لکھتے ہیں. یہ سرکار کی برکت ہے. سرکار چلے آج کا میں ایک جملہ دینے لگا ہوں, میں اسی سے چیک کرتا ہوں آج کا بلاد کیا ہے, مجھے کس طرح سننا چاہتے ہیں, پھر بات آگے چلا ہوں. سید صاحب میں آج کر رہا ہوں آج میرا درود و سلام نظر شاہی اس شہر شہر موزم کے مقدس و منتر آگا میں جو منتظر بھی ہیں, جو منتظر بھی ہیں, منتظر بھی ہیں, منتظر بھی ہیں. چھوٹے بچوں کو بتاتا جو بیٹا منتظر اسے کہتے ہیں جس کا انتظار کیا جا رہا ہو, منتظر اس کو کہتے ہیں جو انتظار کر رہا ہو. بیٹا آپ سمجھنا ہے میرا درود و سلام اس شہنشاہ معظم اور مقدس کی بارگاہ میں کہ جو منتظر بھی ہیں منتظر بھی ہیں, ہم ان کا انتظار کر رہے ہیں. ہم انتظار میں جھوٹ ہے, وہ ہمارا انتظار کر رہے ہیں, ان کے انتظار میں سچائی ہے. سوچتا رہا ہم کیا سو کا انتظار کرو, فرماتے ہیں اس لیے انتظار کر رہا ہوں ہے جس کو میں آپ بول بناؤں. کوئی ہے ہم مزاج, کوئی ہے سرنڈر کرنے والا؟ یہ خالی کہنے ہیں آپ کا ضعیف اور ذلیل الحقیر. میں ضعیف بھی ہوں, میں ذلیل بھی ہوں, میں حقیر بھی ہوں, یا واقعتا حقیقت میں کوئی ضعیف بننے کے لیے تیار ہے؟ کوئی حقیر بننے کے لیے تیار ہے؟ کوئی ذلیل بننے کے لیے تیار ہے؟ انا آپ کا ضعیف اور ذلیل الحقیر. یہ کب پڑھا جاتا ہے؟ نماز میں آخری سجدے کے بعد. ایسے ہے نا,
میں خدا کا شکر کرتا ہوں جو الطاف شاہی جو میں باتیں کر رہا ہوں سید صاحب میں اپنی ہر بات کی ضمانت کتابوں کی روایت اور حوالوں سے دے سکتا ہوں. یہ آپ کی نماز میں تشہد میں آخری سلام پڑھا جاتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رکھو علماء کے سر پہ قرآن, حوالے میرے پاس موجود ہیں. یہ آخری سلام کسے کیا جاتا ہے؟ جو سامنے ہے روایات حدیث پر میں دکھا سکتا ہوں. امت نماز پڑھنے کے بعد تشہد میں آخری سلام زمانے کے امام کو کرتی. سامنے بیٹھا کرتے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, ایسے ہے نا خود ہی نماز پڑھے ہیں. تصور کوئی سرکار نہیں ہے. شاہ جی بات کہیں اور نہ چلی جائے, یقین نہ آئیے. معصوم سے پوچھا گیا, روایت میں پڑھائی ہائٹ کر کے لاہور کی لائبریری میں پیپر پڑھی ہے. صحیح سب معصوم سے بولا ہماری نمازوں میں خضوع و خشوع نہیں ہے. جب بھی مصلی پہ کھڑے ہیں شیطان کا حملہ ہوتا ہے, ہمیں کوئی نہ کوئی کام یاد آ جاتا ہے, بھولی ہوئی چیزیں یاد آ جاتی ہیں, کوئی عجیب سے پرابلمٹک کنڈیشن میں آ جاتے ہیں. کبھی رکعت بھی بھول جاتے ہیں, کبھی رکوع دو کر جاتے ہیں, کبھی سجدے چار کر جاتے ہیں, کبھی تشہد دو کر جاتے ہیں, کبھی رکعت چار ہی کر جاتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ تلوار بغیر دیکھے کاٹتی گئی میری تلوار, شجرے دیکھ دیکھ کے کاٹتی گئی.
जो लोगों के लिखे
लिखने से पहले जानता हूं उसे वाणी कहते हैं। सुभान अल्लाह, क्या बात है। मैं मतलब पूरा बस हो गया। तो इतना करीब है, हम
हमारी तमाम खताओं को देख के माफ करने पे तुला है। हाय हाय सरकार जैसे कोई कुछ नहीं है सरकार, हम जैसी खता करते हमें कबूल ना जाता है, और चलो दम दे और चलो गलीज हो और चलो निजस हो। सरकार किसी ने देखी नहीं, तूने देखी है, फिर भी कहते आना मुंतजर। ये हम सब बड़े बड़े बनते हैं ना, मैं अपनी बात करूं, बड़े हम नेक बनते हैं, बड़े पाकबाज बनते हैं, ये मौला को पता है हम क्या है। बाकी उन नीचे बैठने वालों को हम समझते हैं ये बेचारे गुनाहगार है ना भाई, तुम्हारे ऊपर हाके मवद्दत है, हमारे ऊपर तो है नहीं ना, तुमने मवद्दत है कौन दास आलम तुम्हें बताते हैं, हम खुद नहीं सीखते। अगर मवद्दत तुम करो, मवद्दत तुम जितने बैठे तुम करो, हमारे दिल में तो है नहीं। मेंबर के तकद्दस की कसम, अमीर अल मोमिनीन के नौकरों से लेकर पाक हसन अस्करी तक के नौकर और आज के आशिकीन ने ये करके दिखलाया है, मवद्दत लेने का नाम नहीं मवद्दत देने का नाम। ये लेम एक्सक्यूजेस इसको बंद करो, ये नहीं गुनाहगार, झुको सरकार की माता, नहीं भी हो नहीं समझ आए आओ कर बला चलते। जनाब जनों खूबसूरत तरीन बात करीमे करबला के सामने दस बंदा बैठा है, सरकार आपका मैं शामिल हूं जब नहीं तू शामिल नहीं, तेरा नाम असल की लिस्ट में शामिल नहीं, जो भी सुना कदमों को हाथ रख के कहते हैं ठीक है सरकार मेरा हबशी खून आपके पास शामिल होने के काबिल नहीं। ये जुमला नहीं था सरकार के करीमी का इतना बदरबाद होना, ढूंढते हुए जौन को सीने से लगा के कहते हैं जौन था नहीं लिख देता हूँ। मैं शायद समझा पाया, मैं शायद आपकी खिदमत में आज था नहीं लिख देता हूँ, आदमी कोई कबीयत है हम इस काबिल नहीं है, जब सरकार से कहेंगे तो वो बना देंगे। एक और इस तरह दूर करता जाओ, कौन था सरकार के नासरीन की तादाद 313 है, तो मीठी बातें हैं, फिर एक छोटा सा वाक्य सुनाता हूँ, फिर जुमले चंद मसाइल के, जब तक आपने मेरा साथ दिया कुछ अजलिया मजीद भी मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा, जरूर पढ़ो ना शहर शब्द होगा। सोशल मीडिया का दौरा है कि मैं पहले बुक आ जाती है ना हो तो मैं अभी कोई
कॉपी में आपको फोटो स्टेट टाइप में आपको मंगवा के दे दूं। अल्लाह का दरवाजा सलमान, अल्लाह का दरवाजा सलमान, फिर कह रहा हूँ जहन की गिरे खोलो, अल्लाह का दरवाजा सलमान, फिर कह रहा हूँ अल्लाह का दरवाजा सलमान। वाजिब उजरा मेंबर की इज्जत की कसम, जिनका नौकर अल्लाह का दरवाजा उसका मौला क्या होगा।
ऐसे वक्त भी अल्लाह से दुआ मांग, तुझे कहीं गलत कर कसी नहीं बनाए। फिर उसको समझ आई, कहने लगा हाँ मैं बन जाऊंगा। मैं क्यों बन जाओगे, आखिरी चाहे ना दुआ कबूल होती है, अभी मौला आएंगे तेरे पास। हो सकता है इतने बजे से पूछे तेरी क्या मर्जी है। तुम लोग अपने मकाम का मुशाहिद मरतबे का पता नहीं, मोहब्बत हुसैन का क्या मेयार है, मोहब्बत हुसैन के बहने वाले आंसुओं का क्या मेयार है, शरीक क्या मेयार है, लोगों को यकीन जानिए मंदिर में हुसैन पे लगने वाले हाथ का सीने पे क्या मेयार है, अली वलीउल्लाह कल्ब में पढ़ने का क्या मेयार है, शरीक हाथ खोल के नमाज पढ़ने का क्या मेयार है, नमाज के दरूद पढ़ने का क्या मेयार है, लोगों को पता नहीं, जो अगर मालिक की गवाही देता है 100 बिस्मिल्लाह, जो नहीं देता उसको डंडे लेके मारो भाई, जब मौला चाहेंगे जो चाहेंगे उससे करवा देंगे, परेशानी वाली क्या बात है। जिसकी तबीयत है वो दे रहे, वो देखो जजा सजा का मामला उनके हाथ में है, हमारे में हाथ में नहीं है। क्या तो हमारे हाथ में नहीं आ गया, यू आर फ्री हैंडेड, तुम्हारा जो दिल करे करो, हमारे हाथ में नहीं है। हमें अपने आप को ठीक करने की अभी बड़ी जरूरत है। बाबा जी से भी सुनना, मैं गल करनी तो बोल टॉप पे करना, तरुण पढ़ो ना शेर से देखो कर। जितनी शिया को तो मैंने अब तक पढ़ी है, बनो मैया बनो आवाज की जहनों की गंदी भट्टियों से निकलकर हम तक पहुंची है। बहुत कम लोग यकीन जानिए मुझे मुहक्किक नजर आए, या तो मैंने न पढ़ी होती, मैं मिंबर पे खड़े होकर इल्मी जिम्मेदारी के साथ बात न करता। जिसको कोई 3-4-5 किताबें अच्छी लगी उसने अपने नाम से किताब छाप दी, किसी ने तहकीक नहीं की, फिर जमीन पे भी नहीं तोला क्या लिखा है। बहुत सारी बातों में एक बात अब करने लगा हूं, रजन चंद लिखा है किस सीमा में जमानत में इंतजार कर रहे हो, उसकी हुकूमत तो 9 साल, 7 साल या 11 साल है, और नौज बिल्लाह में जालिम उसमें लिखा है एक औरत इमाम जमानत को शहीद करेगी। शादी आपके शिया किताबों में ऑन द रिकॉर्ड, और मैं उसे पूछ लें ये बात लिखी है। एक बाइबल का नुस्खा मेरे हाथ आया, वो इस दौर में मेरे पास रखा है, मैं बड़ा हैरान हुआ पढ़ के, उसमें लिखा है जब हमारा ईसा आएगा उसका वलीमा 4000 साल तक चलेगा। ये उस बाइबल के लाहौर, आप पाकिस्तान आते रहते हैं आप लोग, यार आपको इन्विटेशन है लाहौर आओ मेरे पास, जो जो मैं बातें कर रहा हूँ हवाला चाहिए उर्दू की किताबों में दिखाने के लिए तैयार। 9 साल, 7 साल, 11 साल। दूसरी बात, एक औरत आके यहां जमाना के साथ नौज़ बिल्लाह इस तरह। मैंने कहा ये यूके में मैं तीसरी दफा कह रहा हूं, बाकी जो मुझे ऐसा मौका नहीं बना, माहौल नहीं बना, मैंने गुजारिश इतनी तफसील से नहीं की। वजहुल इत्राम मोमिनीन सादात, सरकार के जहूर पर जो मौजे होने हैं उसमें छोटे से छोटा मौजा यह है, कायनाते मोहम्मद के जहूर पर दुश्मन छोड़े कोई पत्थर के पीछे, कोई दरख्त चीर के दरमियान में, कोई पहाड़ों के ऊपर, कोई जमीन में खंडकें खोद कर, जहां भी छुपेंगे ये मौजा होगा माफी की बरकत से। पत्थर आवाज दे के कहेगा माफी तेरे घर का दुश्मन यहाँ से होगा। मैंने कहा ना पानी हवा नहीं था, पत्थर बोल के कहेगा, पत्थर बोया होके दादे का परिजन का दुश्मन, तेरे घर का दुश्मन यहां छुपा है। सिर्फ ये नहीं कहेगा पूछ रहा नमाज से, पत्थर कहेगा कायम, अगर कहे तो मैं इसको रगड़ दूं, मसल दूं, अगर अमल दे तो फिर तेरे हवाले कर दूं, हत्ता के लोग दरख्त चीर की उसके अंदर छुपने की कोशिश करेंगे। मौजदा है सरकार कायम आले मोहम्मद के जहूर पर, दरख्त गोया होंगे कायम, तेरे घर का दुश्मन यहां छुपा है। मोहम्मद के जहूर की बरकत से जालिम बमाल जुल्म कायनात से खत्म हो जाएंगे। बच्चा पंगूड़े में लेटकर सांप से खेलेगा, सांप को जरूरत नहीं होगी बच्चे को डसे। अब सांप जैसा जहरीला जानवर
बेजहर हो जाए। बकरी और शेर कट्ठे घास चरेंगे। वो कहते शेर भूखा मर जाता है, घास नहीं चरता। जो शेर को भी घास चरने पे मजबूर करते उसे माफी कहते हैं। अगर यहाँ से मेरी बात समझ आ गई, अगली बात बड़ी आसान है, आराम से समझ आ जाएगी। शादी नमाज और खराब, ये सांप जहरीलापन खत्म, पत्थर के पीछे छुपे दुश्मन अया। सरकार अपने खुतबे में फरमाएंगे, खुतबा एक बड़ा तवील खुतबा है, कभी हुक्म करना और माँ से पूछने, वरना मैं सुनाऊंगा पाकिस्तान की किताबों में ज़हूर इमाम ज़माना इमाम माजी करीब तक है, सात जल्द लिखी है, चौथी जल्द में सरकारें कायम का खुतबा मौजूद है। सरकार अपने खुतबे फरमाएंगे, ओ दुनिया वालों और मेरी दादी का हक खाने वालों, कहां भागोगे, जहां जाओगे माजी को पहले पाओगे। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी सैयद जी, जुमला है सरकार में कि कहां जाओगे, यहां तक लिखा हुआ है, सीढ़ियों से आसमान पर चढ़ जाओगे, जमीन की तहों में छुप जाओगे, जहां जाओगे उस बादी को। शरीर जुमले में एक और जुमला भी आज विराज करता हूं, जब सारी कायनात की जरूरत वाली चीजें बेजरूरत हो जाएंगी, दुश्मन खत्म हो जाएंगे, ये औरत कहां से आ जाएगी। शादी किसी ने नहीं बताया मुझे, इमाम ज़माना की इज्जत की कसम, कोई बात नहीं करता, यही देनों में है। सरकार आएंगे, सरकार को बोले सात साल हुकूमत है, नौज बिल्लाह मुशरिक नो, सरकार का लक़ब मत्सर है बकियतुल्लाह, सरकार का लक़ब मत्सर है कायम। मेहरबानी आपकी, बहुत शुक्रिया, जिसका लक़ब भी कायम हो, जिसका लक़ब भी बकियतुल्लाह हो। यहाँ सरकार मासूम से पूछा गया, मासूम से, सरकार आप कायम है, फरमाया नहीं हम तो कायम है, क्योंकि हमारे बाद एक और इमाम में आना है। सरकार फिर कायम फरमाया, बारवां बार पहुंची है, जेन उसे निकाल दो, नौ बिल्ला में डाले, एक साहब आए पर मजबूर करने लगे, मैंने कहा क्या 11 की शहादत तुम्हें नाकाफी है, अभी 12वें को भी शहीद कर, निकालो ये आइडियोलॉजी अपने जेन से, ऐसा कोई मामला नहीं है। सरकार कायम है, सरकार बकियतुल्लाह है, फिर अर्ज है, जिसकी बरकत से कायनात बाकी है उसको कहते हैं कायम। क्या जब कायनात में जहन तशरीफ लेके आएंगे फिर बकियतुल्लाह नहीं होंगे, मिंबर की अजमत की कसम इमदाद शादी, आपके 11 इमाम भी आएंगे, जिसको लजत कहते हैं, बहती उसको कहते हैं जिसके पीछे 11 मुक्तदी होकर नमाज पढ़े। मुश्किल बात कर गया हूँ, बस शादी मिला लेना इतना ही काफी है। ऐसा करता नहीं है, और दुआ मांगनी चाहिए, और मांगते भी हम, हमें अंदाजा नहीं है करता हुआ तवीला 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 तवीला, प्यार से कहा जा रहा है तवीला, सदियों से कहा, पड़ी कौन कौन सी किताबों के हवाले दो, अर्जा करता हुआ तवीला तवीला तवील अरसे से कहा जा रहा है। एक बंदे ने कहा अर्जा करता हूं मतोमती तवीला, दूसरे ने कहा तवीला, क्या तकदीरें नहीं बदलती दुआओं के असर से। मोमिनों को चाहिए कि अल्लाह ना करे ऐसा दिन हमें देखना नसीब हो कि हमें नाऊज़ बिल्लाह बारहवीं की शहादत देखना, नहीं भाई, हम तो आले मोहम्मद की शाही के इंतजार में हैं, इसी को तो दौरे नजत कहते हैं। बहुत शुक्रिया, इसी को तो दौरे नजत कहते हैं, बहुत लोग की शहादतें हैं। हाँ हाँ, अब इनके कई सारे तक की शाही के इंतजार में है। एक आर एस मस्ती ने किताब लिखी, वो अपनी किताब में फरमाते हैं, अली अकबर का वलीमा हजारों साल चलेगा। बड़ी नई नजर शादी बात है, बड़े ऐसा ऐसा दिन कबूल करेंगे, क्योंकि जिंदगी में सुना नहीं है, पर हम लोग सुन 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 के, मैं पहले कह गया हूं दुनिया सुन हो गई है, बड़ी नई बात है, हालांकि नई नई बताई नहीं गई, अगर बताई जाती भाई घबराओ नहीं, मातम करते वक्त हाथ सीने पे मारो और इंतजार करो कि अल्लाह हमें वो वक्त दिखाए जब कायम आले मोहम्मद का ज़हूर हो। अब जन्नत के मुतराशी नहीं, अब कायम आले मोहम्मद के कुर्ब के मुतराशी है। ऐसा हो नहीं सकता तुम मर जाओ, तुम्हारी कब्र पे माफी ना आए। ऐसा हो ही नहीं सकता, तुम दुनिया से चले जाओ, तुम्हें सब छोड़ के चले जाए, सरकार तुम्हारी कब्र पे ना आए, ऐसा मुमकिन नहीं है। इंतजार सरकार का हो, नमाज में भी सरकार का इंतजार, मातम में भी सरकार का इंतजार, जंजीर में भी सरकार का इंतजार, लंगर में भी सरकार का इंतजार, हज, अच्छा हज की बात इंतजार शादी बताता, जो वक्त नहीं है, हज पे कहीं ना मिले आपके अलमान का तो लिखा है
कहीं ना मिले कायम या मोहम्मद हज के मौके पर जरूर तशरीफ लाते हैं। हज के मौके पर सरकार जरूर तशरीफ लाते हैं। अब बंदों की तबीयत हाजी बनने की होती है, मौला से मिलने की हो तो मिल भी जाते हैं। वापसी पे दम दम ले आने की मतलब जी बिस्मिल्लाह जरूरत पड़े शहनशाह। फिर अपनी जबानों को बहुत हज के मौके इतने माफी आपने 21 साल पैदल किए हैं, सब ज्यादा माफ है। और जिस साल 22 में हज पे सरकार की ज्यारत हुई है अल्ताफ शाह जी, 22 दिन कायम ने अपना मेहमान रखा है। थोड़े कहीं है कोई रखते हैं किसी का दुआ मांगो, अल्लाह करे ऐसा हो ही ना तो बिजारे मोहरत और पैदा हो जाए। नहीं बस जालिमों की सरकोपी का नाम तो कायम आले मोहम्मद है, मुनाफिकीन की सरकोपी का नाम तो सरकारी कायम है, मुनाफिकीन की सरकोपी का नाम तो सरकारी कायम है। अल्लाह ना कहे हमें ऐसे दिन दोबारा देखने नसीब हो, हम तो खुशियों के इंतजार में हैं, हम तो आज के तबीयत घबराहट और हम तो रजब के इंतजार में हैं। रजब के जो जो इंतजार में होगा दुनिया में जिस कोने में होगा, अगर जिंदा हुआ एक कदम वहीं जहां होगा दूसरा कदम काबा में होगा। रजब के जो इंतजार में हुआ सरकार के जो इंतजार में लड़ा था जी बिस्तर पर भी सो रहा हुआ, पूछना और बात ये कितनी अहम बात है, यंग ब्लड के नौजवान बच्चों के जहनों में है ही नहीं। बेटा रजब के इंतजार में बिस्तर पर सो रहे हुए मासूम का फरमान है, सुबह सुबह उठो तक्की के नीचे हाथ मार के देखना, रुख का लिखा हुआ मिलेगा जिसका इंतजार कर रहे थे काबे आ गया है। कैसे पहुंचेंगे सर, मैं घबराने की जरूरत नहीं, इंतजार करते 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 बिस्तर पर सो जाओ, रुक की तरफ निगाह ना भी गई हम बाबा बिस्तर को मैं काबा बुला लें। एक बंदा जनाब ने मजलिस पड़ी, बड़ा तवील मजमा, पाकिस्तान में तो मजमे बड़े बड़े होते हैं, एक साहब खड़े हो गए थे, कहते हैं ये कैसे पॉसिबल है कि बंदा सोया हुआ हो जड़ावाला में बंदा सोया हुआ हो और काबे पहुंच जाए बिस्तर समय, ये कैसे मुमकिन है, कोई लोअर मकदीस वाला मामला है। मैंने कहा कुरान पढ़, वो तो रोज पढ़ता हूँ। मैंने कहा यही तो अलमी है, तो पढ़ते बरकत के लिए साले सवाब के लिए कुरान है, अकल वालों के लिए भाई आपकी दावत है, बच्चों करके सुनते रहना, बेशक ना बोलना थक गया, बेशक नहीं बोलना मेरी बरकत वाले सुनते रहना। मैंने कहा कुरान पढ़ के ना डेली पढ़ते हो, मैंने कहा पढ़ते हो बरकत तो साले सवाब के लिए कुरान है, अकल वालों के लिए निशानी। कहने लगे सैयद बताए फिर किस तरह निशानी, मैं कहा नबी का वसी नहीं, नबी नहीं नबी का वसी है, नाम आसे में पढ़ लिया है, पलक झपकने में तख्ते बिल्कीस मंगवा लेता है, मोहम्मद का खून पर अली का निवर आ सरकार ये तो बने हुए को हम क्या कर सकते हैं, जो कब्र में भी जिंदा होगा उसके लिए जिम्मेदार है। यार मैं काली बोला यूं के सीता नाम सब सब पीछे सुन रहे, मैंने ये जुमला नहीं कहा, जुमला मैं बहुत बड़ा कह गया, चंद भाइयों ने गौर फरमाया, चौदह ने गौर ने मैं कह का क्या है, जो कब्र में भी जिंदा हो। तुम कब्र में भी अपनी आंखों को इंतजार में सजाए रखना, फरमाया जो कब्र में भी मुंतजर होकर दुनिया से जाए। हम वादा करते हैं हमारा लाल उसकी कब्र पे बर्दाश्त से नफीस आएगा, ठोकर मार के कहेगा उठ मैं आ गया। सरकार सबकी कब्र पे आएंगे नहीं, जो इंतजार करते हुए दुनिया से जाएगा। क्या कमाल है यार, सांसों की डोरी टूट जाए रिश्ता ताल्लुक टूट जाता है, मैं उस ताल्लुक का बताने आया हूँ, जो सांसों की डोरी टूट भी जाए तो वो ताल्लुक। इसकी दलील में किताब का नाम मफातुल जनाह, पूरी मफाती में बहुत सारी दुआओं में एक दुआ है जिसको दुआएं अहम कहते हैं, हदीसी के साथ खैर बरकत के लिए पढ़ते हैं,
दुआएं कुमार हम खैर बरकत के लिए पढ़ते हैं, बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए, मगर पूरी मफाती में दुआ है जिसको दुआएं कहते हैं। कायनात की सिद्दीका के सिद्दीक बेटे ने, सच्ची माँ के सच्चे लाल ने फरमाया, जो 40 दिन रोजाना दुआएं की तिलावत करेगा या करेगी, हम वादा करते हैं वो मर भी गया उसकी कब्र पे हमारा लाल आके उठाएगा। शाजी मैनचेस्टर प्यार है, जुमला देता जाऊं, आरे फारा जुमला देता जाऊं, ये मैं अपना जुमला है देता जाऊं, भाई जिसने उठना हो दोबारा, जो सोया भी मौला के इंतजार में हो, जो जिसने खाया भी माँ के इंतजार में हो, जो नमाज भी माँ के इंतजार में पढ़ता हो, जो मातम भी मौला के इंतजार में करता हो, जो जमीन भी मौला के इंतजार में चलाता हो, जिसने अपनी सारी जिंदगी आंख उठा के बेहयाई न देखी हो इमाम के इंतजार में न, जिसने अपनी जिंदगी का लम्हा लम्हा सरकार के इंतजार में गुजारा हो और दुनिया से चला जाए, क्या उससे सवाल और जवाब होंगे? हाय हाय, मैंने कहा ना मेरा अपना जुमला है, वैसे कब्र के सवाल शरीफ 5 हैं आज तक, चले इसी पे मैं भाई लंबा वाका शुरू करने लगा था, वक्त नहीं है, कब्र के सवाल ही सुन लो और बस ही जाना है। कब्र के सवाल उलमा के सर पर रखो, कुरान 5 है। पहला सवाल है मन प्रभु का, दूसरा सवाल है मन दीनों का, तीसरा सवाल है मन नबियों का, चौथा सवालों में आगे पीछे हो गए तो परेशान नहीं होना, चौथा सवाल है तवज्जो घबराने नहीं, माशाल्लाह मन रबों का, चलो मैं फिर कहता हूं, मन रबों का, मन नबियों का, मन दीनों का, मन किताबों का, मन इमामों का। भाई सुनते हैं मुझे मेंबर की अजमत की कसम, लोगों ने इस सवालों पे गौर ही नहीं किया, आले मदीन बैठी हैं, ये वाहिद का सीगा है शाजी, काफ पे जबर है, मन रबों का तेरा रब, मन रबों का तेरा रब, वाहिद का सीगा है, तेरा रब कौन है? अल्लाह रबी, मन नबियों का तेरा नबी, बंदा कहे पहला नबी आदम था, फिर नूह था, फिर इब्राहिम था, फिर ये था, फिर ये था, वो कह रहा है मन नबियों का तेरा नबी। ये मेरी बात जिसे एक दिन तक भी पहुंच गई ना, मेरे आने का मकसद पूरा हो जाएगा। सैयद सरकार का जुमला देने लगा, मजम शादी बड़ा अहम है, अगर परेशान हो जो दो रकात मुसल्ला बिछाना, ईमान जमाना की बारगाह करना, मौला किसको नौकर को भेजा था सरकार, हमें तो परेशान करके चला गया। मन रबों का वाहिद का सीगा, तेरा रब कौन है? मन नबियों का तेरा नबी कौन है? मन दीनों का तेरा दीन क्या है, कौन सा है? ये नहीं क्या यहूदी भी है, ईसाई भी है, बुद्ध मत भी है, मेरा दीन इस्लाम है, नहीं बाबा, मन दीनों का, मन दीनों का। भाई भाई शादी एक बहुत अहम चीज है जिसपे हमने अभी तक तवज्जो नहीं की, मेंबर की कसम तवज्जो ही नहीं की, मन दीनों का, मन किताबों का, कितना इंपॉर्टेंट सवाल है, तौरात भी है, ज़बूर भी है, इंजील भी है, नहीं बाबा वो पूछ रहे मन किताबों का, तेरी किताब कुरान हो किताबी। शादी मैं फिर कहने लगा हूं मन नबियों का, मन रबों का, तेरा रब, तेरा रब, तेरा नबी, तेरी किताब। फिर पांचवा सवाल बहुत अहम है, मन इमामों का, कोई भी बंदा मुझे किसी किताब में दिखाए जहां ये सवाल हो मन आइमतों का, अब लिखा गया है तो मैं आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेता, बहुत पुरानी उलमा की किताबें में रख के बैठा हूं। मन इमामों का, बता तेरा जमाने का इमाम कौन है? नहीं सीधा तेरा समीन ऐसा मकान सब तदजी साहब ने तर्जमा किया इस किताब का, अली बिन अबी हमजा बताएंगे, दुनिया से शादी चला गया, सरकार का नौकर खड़े हसन बिन अली बशा, बोर तो नहीं हो रहे, हसन बिन अली बशा सरकार के आठवें इमाम के सामने, आठवें लाल विलायत का दौर है, सरकार तशरीफ फरमा है, सरकार फरमा रहे हसन बिन अली बशा, तो ये पता है अली बिन अबी हमजा पता नहीं मर गया है। अब इमरान शरीफ लोगों को अली बिन अबी हमजा बताएंगे कि दासी बात की है सुनाओ, तो फिर उनको तो मुश्किल समझ आएगा ना, यहाँ फिर इसने इजहार कर दिया, कहते सरकार आप फरमाने मर गया है, सरकार वो तो आपके बाबा का भी खजानची था, आपके दादा का भी खजानची था, हमारे खून से उसके पास रखा जाता था, आप फरमाने मर गया है, आज हम फरमाते हैं हजरत बिन अली बशा अली बिन अबी हमजा बताया नहीं मर गया है सरकार, मैं समझा नहीं, फिर कह रहा हूँ ऐसा न बताओ, सीरत मासूमी मासूम फरमाते अभी फरिश्ते उसकी कब्र में आए, उसको कहा मन रबों का, उसने कहा अल्लाह रब्बी, मन नबियों का,
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी जी मन किताबों का कुरान किताबी मन दीनों का इस्लामो दीनी फरिश्तों ने सवाल किया मान इमामों का आठवां इमाम कब्र के बाहर खड़े होकर आबा मैं क्या कहूँ नूर और बशर की लड़ाई लड़ने वालों को मैं क्या कहूँ कब्र के बाहर खड़ा है और कब्र के अंदर का बता रहा है बात होगी तो तवील हो जाएगी कब्र के बाहर खड़े हैं कब्र के अंदर अंदर के सारी सूरत हाल वाइफ खड़े बता रहे हैं अभी बड़ी इससे बनवा रहे हैं सवाल हुआ पांचवां इमामों का इसने फौरन का शेख शामिल और मोमिन ने अलैहि सलातो वसलाम इमामी तो इसने कहा हमसे पूछ रहे मन इमामों का किताब के हवाले मैंने एक दिए दूसरा किताब कितना मौजजात आले मोहम्मद जिल्द नंबर क्रम 3 है या 4 है जहां आठवें इमाम के हालात लिखे हैं मौजजात आले मोहम्मद मासूम फरमाते फरिश्तों ने दूसरा सवाल फिर कहा इसे दूसरी दफा फिर कहा मन इमामों का इसने कहा मौला हसन अलैहि सलातो वसलाम इमामी मासूम फरमाते हैं फरिश्तों ने कहा हमसे पूछ रहे मन इमामों का क्या बात है फरिश्तों ने कहा मन इमामों का मासूम बाहर खड़े हुए कब्र के कहती है बार बार ये कहता रहा मेरे पाक बाबा तक इसे बनाया फरिश्ते कहते रहे हम तेरे से मन आइमतों का नहीं पूछ रहे हम तेरे से पूछ रहे हैं मन इमामों का इमाम फरमाते हैं हमारे नाम ने इसकी जबान पे गर्दिश तो की मन इमामों का कायदा बताया शाह जी यशिया किताबें जला दो या कम अज कम फिर शक में ना पड़ना मैं फिर कह दू एक आधे घंटे में रेफरेंस मंगवा के दे सकता हूं लजन शाह जी मासूम आज में लाल मिला तो बने शाह जी जब इसने मन इमामों का जवाब न दिया फरिश्तों ने कब्र में गुजमारी कयामत तक के लिए आग लगा दी चाहिए शरिया फिर कुरान से पूछ सकता हूँ मैं और तो मैं और किसकी दलील में और क्या कहूँ कुरान से पूछता हूँ कुरान इसकी दलील में तू कुछ बता कुरान कहता है यो मना लहु कुल अवनासिन दे इमामे हिम निदा के दिन हर कोई अपने अपने इमाम जमानों के नाम के साथ उठाया जाएगा जिसके नाम के साथ सोएगा लोगों ने जाहिलियत का मतलब पता क्या लिया ला इल्मी इनकार लफ्ज जाहिलियत शरी दौरे जाहिलियत से लिया गया है इसकी तशरीह में फिर मासूम फरमाते हैं हमारी जद पाक ने फरमाया ना माता वलम यार के मामा जमाने ही माता मीता तल जाहिलिया मर गया वो शख्स जाहिलियत मासूम से पूछा गया मौला लफ्ज जाहिलियत से क्या मुराद है इमाम फरमाते कुफ्र की मौत इनकार की मौत और तीसरा जुमला फरमाते शिर्क की मौत चलिए तीन जुमले हैं बात मेरी पहुंच रही है घबराहट तो नहीं आपके साथ माफ करूंगा आपके पास बैठूंगा परेशान नहीं होगा अगर मैं जवाब ना भी दे सका परेशान नहीं होना आले मदीन बैठे आले मदीन आपको मुतमैन ना कर सके फिर तो दोनों का नमाज हद गया इमाम जमाना आदि से पूछ रहे उर्दू के साथ पढ़ो हमारी जबान उर्दू है यही इल्मिया है अलमिया है हम दीन को समझ नहीं पा रहे अरबी पढ़ते रहते हैं उर्दू में पढ़ना है हमें समझ तो आए हम शिक्षा इमाम कहवा बिल्कुल नहीं मैं मसाया पढ़ता था
ना नहीं पढ़ना, बिस्मिल्लाह सौ बिस्मिल्लाह हम भी आपके साथ पढ़ेंगे, पर कोशिश करें ये बातें आपके पास इमाम की तरफ से खास तो हो सकता है जिंदगी सुखी हो जाए, हो सकता है शायद इमाम जमाना के लिए काबिल फख्र बन सको। मैं अभी तक बात नहीं कर पाया, सिर्फ एक मिनट की बात करके मुझे अंदाजा है मैं हो सकता है वसाई भी ना पढ़ूं। मिंबर की इज्जत की कसम, जब सरकार एक कलम तशरीफ लेके आएंगे रजत के अंदर तफसील बताने का वक्त होता तो मैं बताता, अदल की कुर्सी पर शाही खानदान का शाही शहजादा बैठेगा, रॉयल फैमिली ऑफ द वर्ल्ड आले मोहम्मद की फैमिली, रॉयल प्रिंस आई मीन आले मोहम्मद, सरकार अदल की कुर्सी में बैठेंगे। हर दौर के नबी अपनी अपने दौर के सच्चे लेके आएंगे, आदम अपने दौर के सच्चे, नूह अपने दौर के सच्चे, इब्राहिम अपने दौर के सच्चे, ईसा तक सारे अपने अपने दौर के सच्चे सरकार के सामने तारुफ कराएंगे। मौलाना निकाह के खुतबे में पढ़ते नहीं, निकाह करो नस्ल बढ़ाओ मैं उम्मत पे फख्र करूं, पढ़ते हैं ना भाई, इसी बात को सामने रखना और बाद में मुकम्मल करने लगा हूँ। शहन शहम भी आप ही लेके आएंगे, सरकार अपने दौर के सच्चे, सरकार बहुत ज्यादा सच्चे नहीं लेके आएंगे, सरकार वो सच्चे लेके आएंगे जो मोहम्मद के जनाजे में शरीक हो जाए। अपने दौर के सच्चे लेके आएंगे, असद पाक अपने दौर के सच्चे लेके आएंगे, करबला का सरदार भी सच्चे लेके आएगा मगर तारुफ करवाएगा, मुझे वो सच्चे मुयस्सर है ना मेरे नाना को है ना मेरे बाबा, करबला का सरदार अपने सच्चों का तारुफ कराएगा, अस्करी बादशाह तक सब अपने अपने दौर के सच्चों का तारुफ कराएंगे। कब पर रजत पढ़ के देखो, अब कायम आले मोहम्मद का दिल चाहेगा, सारे नबियों ने मेरी जद ने अपने अपने दौर के सच्चों का तारुफ कराया, मैं भी अपने दौर के सच्चों का तारुफ कराऊं। शादी मेरी तकलीर करना जोड़ है, मेहरबानी करना यह बात है ना करना, मैं अपने दौर के सच्चों का तारुफ कराऊं। सरकार तारुफ से पहले फरमाए नबियों वलियों वसीयों, मेरी पाक जद आपने अपने अपने दौर के सच्चों का तारुफ कराया, आपके सच्चों और मेरे सच्चों में एक फर्क है, हैरान हो गए उम्मत देखेगी कायम के चेहरे अनवर को, फर्क क्या है? सरकार फरमाएंगे तुम्हारे सच्चों ने तुम्हें माना तुम्हें देखा। थैंक यू मच, देख के और है रहमत में जमीन के चप्पे चप्पे पे मैसेज देता फिर कोई है जो माफी के लिए भी फखर वाला हो, जिसमें सरकार भी फखर करे, हाँ भी मेरे भी आशिक देखो, जो चलते भी मेरे लिए, खाते भी मेरे लिए, काम भी मेरे इंतजार में करते, सारी बात मेरे इंतजार में सर जाते, बस दुआ है फिर एक दफा ये काबिश है सरकार कायम अपनी नुसरत में शुमार होता है, हम बहुत काबिल रहम हैं, हम पे रहम फरमाया जाए, पूरी उम्मत पे रहम फरमाया जाए, सारी उम्मत काबिल रहम है, हम बहुत पीछे रह गए, जहां हमें खड़े होना चाहिए था हम बहुत पीछे रह गए, हम नमाजें तो पढ़ रहे हैं रूह नमाज तक भी पहुंचे हैं। शादी मेंबर की अजमत की कसम, एक जुमला और सुन लो, मैं मसायब से भी छोटा पढ़ने लगा, वाजिबुल इस्लाम, नमाज रास्ता है, मातम रास्ता है, लंगर रास्ता है, हज रास्ता है, जंजीर जो चलाते हो जंजीर चलाना रास्ता है, काबे का तवाफ करना रास्ता है, ताजमहल रास्ता है, मशहद रास्ता है, करबला रास्ता है, नजफ रास्ता है, ग्यारह इमामों का दौर रास्ता है, पूछो बुखारी साहब से मंजर क्या है, मेंबर की अजमत की कसम मंजर का नाम माफी है, मलूम का दरबार है, खुद साख्ता का दरबार है, खुदा साख्ता खड़े हैं, जिस कैफियत में खड़े हैं वो सुन चुके हो, मुतद्दद दफा सुन चुके हो, हाँ सैयद सजाद जिस अंदाज में खड़े हैं पाबंद रसन में सुन चुके हो, ये मलूम जिसका कुर्सी पर बैठा है सुन चुके हो, जिस तरह मुखदरात इस वक्त शहजादियां तशरीफ फरमा हैं वो भी जानते हो, एक मसला है वहां पे शाम में नाम जुहैर इराकी है, मैंने मसायब कभी इधर उधर की बात नहीं की, छठे इमाम का फरमान निशान हर वक्त मेरे सामने होता है, जो हर वक्त की किताब में लिखा शियो
ہمارے گھر کے مسائل ضرور بیان کرو، ہماری توہین نہ کرو. اس میں بھی میسج تھا جس دن تک پہنچے تو شکر گزار. زہری راکی کو پتا چلا وہ قیدی آیا ہے. اس کا اچھا کام یہ ہوتا دربار میں کھڑا ہوتا، جب وہ قیدی آ جاتا یا کوئی ایسے مہمان اس کے پاس بلون کے آ جاتے، یہ مسخرہ پن کا کردار کرتا تھا، لوگ پیسے دیتے تھے، بادشاہ بھی اس کو مار دیتا تھا. زہر کو پتا چلا وہ قیدی آئے ہیں جس میں مخدرات بھی ہیں، پردہ دار بھی ہیں، مستورات بھی ہیں، اور ایک ہائے جوانی میں بوڑھا بھی ہے. اسی طرح سوچا اس نے سید سجاد کو کوئی ایسی حالت میں دیکھا، سید سجاد کے سامنے جا کے اس نے مسخرہ پن کا کام شروع کیا. جو ہی مسخرہ پن کا کام شروع کیا، سرکار تو ویسی جس کیفیت میں کون سا غیرت مند برداشت کرتا ہے، جو پھوپھیوں اور ماؤں کے ساتھ دربار میں آئی کیفیت کیا تھی، سید سجاد خاموش ہے. یہ مسخرہ پن کا احساس کرتا ہے، جو ہی مسخرہ پن کا احساس کیا نا، سامنے سے ملکہ شام نے آواز دی، اللہ تیرا ہاتھ قطع کرے. جس ہاتھ سے تو سجاد کا مذاق اڑا رہا تھا، اللہ تیرا ہاتھ قطع کرے. چلی جو ہی مذاق کر رہا تھا یہ کھڑا ہو گیا، یہ قریب آیا، ہاتھ باندھ کے کہتے ہیں یہ جو لہجہ ہے یہ حجازی ہے، آپ کہاں کے رہنے والے ہو؟ سرکار فرماتے ہیں ہم مدینے کے رہنے والے ہیں. کہاں رہتے ہو؟ روضہ رسول کے بالکل ساتھ. روضہ رسول کے ساتھ تو میرے آقا حسین کا گھر ہے. سرکار آقا حسین کا گھر؟ فرماتے ہیں ہاں، ہمارے نانے کا روزے کا سایہ ہمارے گھر پہ پڑتا ہے. کہاں گھر پہ پڑتا ہے؟ سرکار آپ کون ہو؟ فرمایا میں حسین کا لال ہوں. نہ اس نے شادی آؤ دیکھا نہ تو دیکھا باہر نکلا، پہلے جا کے اس نے اپنا جس ہاتھ میں مذاق آ رہا تھا نا اسی ہاتھ کو اس نے رکھا، تلوار نکال دی، مارا، تلوار سے ہاتھ کاٹ دیا، کاٹے ہوئے ہاتھ کو لے کے سجدے سجاد کے سامنے. آگے کہتے ہیں آقا ناراض نہ ہونا، مجھے پتا نہیں کیسے. آقا کائنات کی صدیقہ ماں کی صدیقہ بیٹی نے بھائی دربار میں کہا اللہ تیرا ہاتھ کا تنگ رہے، یہ کیسے ہو سکتے کہ میرا ہاتھ کا تنا ہوتا. ادھر کھڑی تھی سامنے شہزادی، آواز دے کے کہتے ہیں میرا نام سجاد پہلا بند ہے جس نے دربار میں ہماری صداقت کی ہے، میرا نام Thank you.